हाय गाइस, मैं डॉक्टर परवीन अच्छानी उम्मीद करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे। यूट्यूब में मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे होम रेमेडीज़ की। होम रेमेडीज़ एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। यदि आपको इसके बारे में जानकारी है तो आप घर बैठे ही बहुत सी छोटी छोटी प्रॉब्लम्स जो हेल्थ इश्यूज़ रहती है उसका इलाज घर पर ही कर सकते हैं। तो आज हम बात करेंगे थ्रोट पेन, कोल्ड एंड कफ की होम रेमेडीज़। वैसे तो ये बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम्स है और इसके लिए यदि आपको जानकारी है तो आप घर बैठे ही सर्दी, खांसी, गले में दर्द इसका इलाज कुछ घर की ही किचन में जो अवेलेबल है चीज़ें उनसे कर सकते हैं। अदरवाइज़ आपको छोटी छोटी हेल्थ इश्यूज़ के लिए डॉक्टर के पास दौड़ना पड़ता है। फिर डॉक्टर्स भी कभी देते हैं एंटीबायोटिक्स, कभी पेन किलर्स सब्सक्राइब करते हैं कुछ दर्द रहा तो इसके कारण फिर साइड इफ़ेक्ट्स भी होते हैं। तो आइए हम आज टॉपिक पर आते हैं। उम्मीद करती हूँ वीडियो को आप अंत तक ज़रूर देखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। आज हम बात करेंगे थ्रोट पेन, कोल्ड एंड कफ की, मीन्स गले में दर्द, सर्दी और खांसी का हम घर बैठे कैसे इलाज कर सकते हैं। तो इसकी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देना चाहती हूँ। जैसे कि गले में दर्द है, थ्रोट पेन है, तो आप पीने के लिए जो पानी पीते हैं वो थोड़ा गुनगुना पानी लीजिए और गुनगुना पानी पीते रहिए। इसके अलावा गले में दर्द हो तो फिर आप सुबह उठते ही 1 गिलास गुनगुना पानी करके उसमें थोड़ा सा आधा चम्मच नमक डालिए और उसके कुल्ले कीजिए, यानी गार्गल करना है सॉल्ट वाटर के साथ में। ल्यूकवार्म वाटर कीजिए और उसमें नमक डाल के नमक के पानी के गार्गल्स कीजिए ताकि आपको गले में, थ्रोट में बहुत जल्दी आराम मिलता है। तो ये सुबह में अर्ली मॉर्निंग, फिर खाने से पहले, फिर शाम को खाने से पहले और फिर रात को सोते समय, इस तरह 3 से 4 बार आप नमक के पानी के गुल्ले करेंगे तो थ्रोट पेन बहुत कम हो जाता है इससे। ये तो सभी जानते होंगे। तो ये बहुत ही अच्छा होम रेमेडी है थ्रोट पेन को दूर करने के लिए। इसके अलावा यदि सर्दी होती है, नाक से पानी छींके आती है, तो ये एक शुरुआत है। तो इसके लिए आप 1 चम्मच हनी लेंगे, हनी, शहद और उसमें 1 चुटकी नमक डाल के उसको मिक्स करेंगे और उसकी चटाई, मीन्स चम्मच से उसको चाट लेंगे। पानी नहीं पीना है। तो ये चाटने के बाद में थोड़ी देर में क्या होता है कि बहुत फ़ायदा होता दिखाई देता है। छींकें आनी बंद हो जाती है और नाक से पानी भी बंद हो जाता है। तो ऐसा सर्दी हो जाने पर आप ये प्रयोग कर सकते हैं। इसके अलावा खांसी हो जाने पर आप अदरक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और शहद, हल्दी, लौंग, काली मिर्च, इस तरह के बहुत सारे घर के किचन में जो चीज़ें रखी है वो बहुत ही फ़ायदेमंद है। हनी ये बहुत ही सूदिंग इफ़ेक्ट देता है। हल्दी जो हम मिक्स करते हैं, तो हल्दी एज एन एंटीबायोटिक काम करती है, एज एन एंटी इन्फ्लेमेटरी काम करती है। गले में जो सूजन होती है, गले का दर्द रहता है, वो दूर करती है। इसके अलावा आप सर्दी हो जाने पर अदरक की चाय बना सकते हैं। वो चाय पीने से भी आपको बहुत सर्दी में रिलीफ मिलता है। इसके अलावा कफ हो जाने पर आप एक 1 या 2 चम्मच हनी, छोटा चम्मच हनी लीजिए और 3-4 लौंग जला लीजिए बर्नर पे। उसको जलाकर उसका पाउडर तैयार कीजिए और पाउडर या हनी में मिक्स करके
और उसको मिक्स करके एक चुटकी हल्दी भी डाल दीजिए और इसको आप चम्मच से लेकर मिक्स करके उसको चाट लीजिए। तो इससे कफ में बहुत अच्छा आराम मिलता है, बिल्कुल कफ सूख जाता है और एकदम खांसी आना बंद हो जाती है। ये सब अनुभव है घर में, ये जो चीज़ें हैं बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसके अलावा यदि आपको एलर्जिक कोरिजा रहता है, जैसे एलर्जिक रेनाइटिस, जो कि बार बार सर्दी होती है, बार बार छींकें आती है, रोज़ हर दिन छींकें आने लगती है और वातावरण के बदलने पर भी छींकें शुरू हो जाती है, सर्दी रहती है, नाक से पानी बहते रहता है, तो ऐसी सिचुएशन में काली मिर्च बहुत अच्छा काम करती है। काली मिर्च भी एज एन एंटी एलर्जिक बहुत अच्छा काम करती है, एलर्जी को दूर कर देती है। तो इसको भी या तो आप 4-5 काली मिर्च ऐसे ही पानी से टैबलेट की तरह ले सकते हैं, या फिर अगर आप शहद में लेंगे तो और भी अच्छा। तो 1 या 2 छोटे चम्मच शहद में काली मिर्च पाउडर, उसको पीस के, या फिर काली मिर्च का पाउडर मिलता है वो लेकर उसको बिल्कुल थोड़ा हल्दी जैसे डालते हैं उसी तरह काली मिर्च 2 चुटकी, 4-5 काली मिर्च का पाउडर जितना होता है उतना, वैसा वो मिक्स कीजिए शहद में और उसको भी मिक्स करके चाट लीजिए। तो ये भी बहुत फ़ायदेमंद है। इस तरह से घरगुती ये कफ, कोल्ड, थ्रोट पेन, ये सारी चीज़ें घर बैठे ही हम सॉल्व कर सकते हैं। तो इस तरह से जानकारी मैंने आपको दी। उम्मीद करती हूँ ये जानकारी आपको अच्छी लगी होंगी। वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। तो मिलते हैं फिर मेरे अगले वीडियो के साथ में। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।